स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube चैनल पर। एक कस्टमर ने अभी कुछ देर पहले मेरे पास एक डिस्क छोड़ के गया। उसने मुझसे कहा कि एक मैकेनिक के पास मैं जब गया था तो ये प्रॉब्लम के लिए उसने बताया कि ब्लॉक पिस्टन और टाइमिंग चेन का ये आवाज़ है और रॉकर का भी आवाज़ है। उसने ऐसे उसको एडवाइस दिया कस्टमर को। और वो कस्टमर ने जब मेरे पास आया तो मैंने कस्टमर से बात किया कि मैंने उसको बोला कि आपको उसका कुछ काम करने का ज़रूरत ही नहीं, क्योंकि ये फॉल्ट मुझे मिला है। इसके लिए मैं आपके लिए खास ये वीडियो बना रहा हूँ, तो आप इसे वॉच कर सकते हैं, देख सकते हैं, ताकि आपको शायद एक सीख मिल सकता है। बिकॉज कभी कभी सिचुएशन ऐसा होता है कस्टमर को, मैकेनिक को शायद पता नहीं होता और कस्टमर को कुछ ही वो मतलब अलग सा एडवाइस देते हैं। तो मैं आपके लिए वीडियो बनाऊँ, आप मेरे साथ लाइव बने रहिए और देखते रहिए लाइव। तो ये जो गाड़ी है जब मैं स्टार्ट करूँगा तो उसमें एक नॉइज सुनाई देगा, तो आप इसे देख सकते हैं गौर से। ये मैंने स्टार्ट किया अभी, और जब मैं गाड़ी स्टार्ट कर रहा हूँ तो आप देख सकते हैं इधर एक नॉइज आ रहा है, यहाँ पे आप ध्यान से सुन सकते हैं। ये जो नॉइज है एक्चुअल में देखा जाएगा तो ये मेरे हिसाब से ये नॉइज बाहर का है, पर कस्टमर को उसने एडवाइस दिया कि ये हेड में आवाज़ आ रहा है, टाइमिंग चेन और रॉकर का आवाज़ है, ऐसे ही कह रहा है। तो जब मैंने गाड़ी को ठीक से देखा तो इसके सारे नट बोल्ट जो है वो लूज हो चुके हैं, यानी कि ये जो वाइब्रेशन है ये बाहर का वाइब्रेशन है, फाउंडेशन का वाइब्रेशन है। तो इसी के लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो आपको मैं दिखाना चाहूँ वो एक्चुअल में क्यों आवाज़ आ रहा है। तो मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहला मुझे क्या करना है, आपको मैं बताऊँगा कौन सा नट बोल्ट लूज है और ये नट बोल्ट क्यों लूज होते हैं, मैं आपको ये भी दिखाऊंगा। तो सबसे पहला मुझे स्पैनर लेना, ताकि आपको मैं समझा सकूँ। ये सारे स्पैनर है। अभी मैं आपके सामने एक नट बोल्ट टाइट करूंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल वो जो आवाज आ रहा था आप देख सकते हैं, ये जो आवाज है वो इस चीज का है, ये इसका आवाज वो आ रहा था। तो उसको मैकेनिक ने जो है, जो भी जहाँ से आया बंदा, तो उसने उसको एडवाइस दिया कि इसके आपके हेड में आवाज़ आ रहा है टाइपेड का, और उसको रॉकर दोनों भी घिस चुके, तो इसके लिए ये काम करना पड़ेगा। तो मैकेनिक ने मेरे पास आके जब पूछा तो मैंने उसको इंक्वायरी किया। मैंने बोला आपको किसने बताया, तो उसने मुझे बोला कि आपको ये, मुझे मैकेनिक ने एक ऐसा खर्चा बताया कि इतना इतना खर्चा आने वाला है। तो मैंने उसको बोला सर्विसिंग में आपका काम हो जाएगा। तो बट मैं अभी यहाँ पे आपको दिखाऊंगा कि आवाज़ ये क्यों आ रहा था। तो आप देख सकते हैं ये आवाज़ उसका है, ये जो आवाज़ है ये साइलेंसर का, इतना सारा साइलेंसर लूज हो गया है। तो उसने मैकेनिक ने, मे भी हो सकता है शायद उसका कुछ गलती हो गया या फिर कुछ प्रॉब्लम हो गया, मुझे नहीं पता, या शायद वो बिजी हो गया, इसलिए वो डायरेक्ट ऐसे उसको एडवाइस दिया है। तो मैं आपको ये आवाज़ दिखाना चाहूँगा, ये आवाज़ मैं आपको बंद करके दिखाऊंगा। तो ये वो आवाज़ है। अभी एक कस्टमर भी मेरे पास आए हैं, तो ये आवाज़ है वो। ये मुझे कस्टमर ने कहा कि मैंने कहीं मैकेनिक को दिखाया तो उसने ऐसा ऐसा खर्चा बताया। तो मैं आपको ये वीडियो लाइव दिखाऊंगा, और ये आवाज़, और मुझे पता है ये 100% फाउंडेशन का ही आवाज़ है। तो ये आप ऐसे तरीके से काम किया जाता है एक्चुअल में। फाउंडेशन लूज होने का रीज़न यही है कि टाइम पे अगर सर्विसिंग होता है तो हर नट बोल्ट पे हमें हाथ घुमाना है, यानी हर नट बोल्ट पे जब हम कस्टमर का फ़ायदा होता है एक्चुअल में, लेकिन अगर गलत एडवाइस देंगे तो कस्टमर का लॉस हो जाता है। तो ये जो है ये सारी चीज़ें लूज़ हो चुकी थी, इसके लिए वो आवाज़ आ रहा था। तो आप देख सकते हैं ये इतने से के लिए आपको कस्टमर का नुकसान ज़्यादा हो सकता है। मैकेनिक शायद उसको फंसाए या कुछ हो जाए। तो ये जो आवाज़ है अभी 101% मुझे पता है इसका आवाज़ चला जाएगा, बिकॉज ये साइलेंसर का आवाज़ था और उसका आगे का जो पट्टी है उसका आवाज़ था। तो ये अभी मैं आपको लाइव आवाज़ सुनाऊंगा, इसका नॉइस जो है वो सुनाऊंगा, आपको अभी फ़र्क समझ में आएगा। इसका जो आवाज़ है अभी चला गया, इसका जो आवाज़ अभी था नॉइस वो टोटली चला गया। तो आप देख सकते हैं। तो इस तरह की जो वीडियो मैं आप ही के लिए बनाऊंगा ताकि शायद आपको एक सीख मिले। तो मेरी आप सबसे गुजारिश है, कस्टमर को जो भी एडवाइस आप देते हो सच्चे दिल से दो, ताकि हमें मेहनत करके कमाई करना है, ना कि फ्रॉड करके पैसा कमाना है। तो आप मेरी सबसे गुजारिश है, ये वीडियो आपको कैसा लगा आप मुझे बता सकते हैं। और
इस वीडियो से आपको क्या सीखने को मिला आप ये भी मुझे कमेंट कर सकते हैं, और इसमें आपको क्या बात अच्छी लगी और क्या बात नहीं अच्छी लगी आप मुझे इसमें कमेंट में बता सकते हैं। तो थैंक यू सो मच, आप मेरा वीडियो ऐसे ही देखते रहिए और जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच। लाल बटन दबाओ। तवा के रखा क्या?